तो हेलो गाइस, तो क्या आप लोग भी चाहते हैं अपने वीडियो से नॉइस को रिमूव करना? तो बने रहिए इस वीडियो पर, हम देखेंगे कैसे नॉइस को रिमूव करते हैं बिफोर एंड आफ्टर। पहले देखिए, अभी आपको पंखा का आवाज सुनाई दे रहा होगा, अभी पंखे की आवाज आ रहा होगा। अब एक ही कोई बैकग्राउंड नॉइस नहीं आएगा, एकदम सी नॉइस रिमूव मैंने लगा रखा है। चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। आज चलते हैं अपने काइन मास्टर में और रिमूव करके दिखाते हैं कैसे रिमूव होता है। तो हेलो गाइस, वीडियो स्टार्ट करने से पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को भी ऑन कर देना। तो चलिए चलते हैं अपने काइन मास्टर पे, ओपन करेंगे काइन मास्टर। ठीक है, यहाँ से क्रिएट न्यू प्रोजेक्ट करेंगे। ठीक है, और आप उस वीडियो को सिलेक्ट कर लीजिए जिस वीडियो का नॉइस रिमूव करना। मैंने एक वीडियो रिकॉर्डिंग करके रखा था पहले से। ठीक है, तो मैं उसी को ले रहा हूँ। वीडियो को नॉइस रिमूव करने के लिए सबसे पहले इसको आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। ऐसे रहेगा तो कुछ नहीं होगा, पहले इससे सेलेक्ट कर लीजिएगा। ठीक है, सेलेक्ट करने के बाद नीचे आइएगा, इसको स्क्रॉल कीजिएगा। ठीक, स्क्रॉल करिएगा तो यहाँ पे दिखाएगा नॉइस रिमूवर, दिखा रहा है नॉइस रिमूवर। नॉइस रिमूवर है, तो अगर बहुत सारे फ़ोन में नहीं आएगा, किसी के फ़ोन में नहीं आएगा तो ऐसा ऑप्शन ही नहीं आ रहा है। ये लेटेस्ट अपडेट है ब्रो, अगर आप अपडेट करिएगा तभी आएगा। ये लेटेस्ट अपडेट चल रहा है। अगर आपके में नहीं आता रहा ना, तो आप मेरे को डीएम कर सकते हैं इंस्टाग्राम पे। मेरा डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाकर वहाँ पर इसका इंस्टाग्राम पे फॉलो करके मेरे को डीएम कर दीजिएगा जो ब्रो मुझे लिंक चाहिए, तो मैं दे दूंगा। उसमें दूंगा तो भाई ये आपको वाटर मार्क नहीं रहेगा, बस ये वीडियो के लिए बना हो रहा हूँ। ठीक है, इसमें उसमें ये वाटर मार्क नहीं दिखेगा, मैंने अपडेट कर दिया ना तो इसलिए आ गया है। और उसमें भी वो रहेगा, उसमें ये है जो दिखा रहा है ना रिमूवर, नॉइस रिमूवर, उसमें रहेगा। ये नॉइस रिमूवर जो दिखा रहा है यहाँ पे, ये उसमें भी रहेगा। ठीक है, इसको चाहिए मेरे को इंस्टाग्राम पर डीएम करो, मैं उसको दे दूँगा काइन मास्टर। तो चलिए हम इस वीडियो का नॉइस रिमूव करके दिखाते हैं। तो रिमूव करने के लिए सबसे पहले हमको इसको ओपन करेंगे। ठीक है, यहाँ पे क्लिक करेंगे, हो जाएगा नॉइस रिमूवर। तो यहाँ पे गेट प्लगइन कर रहा है ना, इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे गेट प्लगइन आया ना, हम इस पर क्लिक करेंगे, फिर ओपन करेंगे। फिर यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन आ रहा है, यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन आ रहा है, इस पर क्लिक करेंगे। डाउनलोड होता है, मिलते हैं डाउनलोड के बाद। ये डाउनलोड हो चुका है नॉइस रिमूवर। तो हम यहाँ पे बैक करेंगे, यहाँ से फिर बैक करेंगे, फिर इसको ओपन कर लेंगे। ठीक है, मैंने ओपन कर लिया। तो अभी ये दिखा रहा होगा, पहले इसका आवाज़ सुन लीजिए, पहले इसका आवाज़ सुन लीजिए, उसके बाद दिखाते हैं आपको। ठीक है, हेलो गाइस, तो अभी आप लोग देख सकते हैं जब मैंने एक वीडियो स्टार्टिंग चालू कर रखी है तो मेरा बैकग्राउंड में गाना ही बज रहा है और फोन भी चला, सब आवाज़ आ रहा है। ठीक है, अब इसी को आपने इसमें देखा जब पूरा बैकग्राउंड में ऑडियो सब बज रहा है, गाना मूवी सब चला, गाना बज रहा है, सॉरी भाई। ठीक है, वीडियो गाना चल रहा है और फैन का भी आवाज़ आ रहा है। ठीक है, तो हम इसको रिमूव करने के लिए इस पर क्लिक करेंगे, फिर यहाँ पर नॉइस रिमूवर आएगा ऑप्शन, नॉइस रिमूवर पर क्लिक करेंगे। ठीक है, बहुत जल्दी, देखिए कितना जल्दी नॉइस रिमूव हो रहा है, टाइम नहीं लगता, बस कुछ ही सेकंड में हो जाएगा। कंप्लीट हो गया, नॉइस रिमूवर कंप्लीट हो चुका है। ठीक, अब आप ऑडियो सुनिए, अभी आप ऑडियो सुनिए कैसे आ रहा है। ठीक है, हेलो गाइस, तो अभी आप लोग देख सकते हैं जब मैंने एक वीडियो स्टार्टिंग चालू कर रखी है तो मेरा बैकग्राउंड में गाना ही बज रहा है और फोन भी चला, सब आवाज़ आ रहा है। ठीक है, अब इसी को नॉइस रिमूव करके दिखाते हैं आपको। 10 सेकंड की वीडियो है, चलिए टाइम को नहीं कराते हैं, स्टार्ट करते हैं वीडियो को। देख लो आपने कितना अच्छे से, कितना स्मूथली नॉइस रिमूव हो चुका है। साउंड, बैकग्राउंड का आवाज़ भी नहीं आ रहा, हल्का सा सिर्फ साउंड का आवाज़ आ रहा है। तो अभी आप लोग देख सकते हैं जब मैंने एक वीडियो स्टार्टिंग चालू कर रखी है, आवाज़ नहीं आ रहा, तो मेरा बैकग्राउंड में गाना ही बज रहा है और फोन भी चला, सब आवाज़ आ रहा है। ठीक है, अब इसी को नॉइस रिमूव करके दिखाते हैं आपको। 10 सेकंड की वीडियो है, चलिए टाइम को नहीं कराते हैं, स्टार्ट करते हैं वीडियो को। भाई आपको कोई भी एप्लीकेशन की जरूरत नहीं होगा, जैसे आप देखते हैं ना, जाइए ऑडियो निकाले, उसके बाद पैसे दे के अपना नॉइस रिमूव कीजिए। नहीं, यहाँ फ्री में नॉइस रिमूव हो जाएगा। अगर आपको काइन मास्टर चाहिए या फ्री वाला काइन मास्टर चाहिए तो मेरे को डीएम करें इंस्टाग्राम पे, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से मैं आपको प्रोवाइड कर दूँगा, आपको वहीं पर सेंड कर दूँगा एप्लीकेशन। ठीक है।